दोस्तों मैंने कभी सपने में नहीं सोचा था टीचर डे के दिन कुछ ऐसा हो जाएगा। तो गाइस हम सारे दोस्तों ने मिलकर एक प्लान बनाया था भाई टीचर डे के दिन तो हम भैया को सरप्राइज करेंगे। और फिर हम सारे दोस्त मिलकर भाई पैसे इकट्ठा करते और थोड़े थोड़े पैसे मिला के केक ले लेते जिससे भैया खुश हो जाएंगे, ऐसी हमारी उम्मीद थी। और फिर हम ट्यूशन पहुंच जाते भाई, यहाँ पहुंच के देखते भाई अभी तक तो कोई आया नहीं भाई। सबसे पहले तो हम ही पहुंच गए और इन बंदों को देखो भाई ये लट्ठे वट्ठे लेके तो ऐसे बैठे जैसे किसी को मर्डर मारने आए हो। और भाई धीरे धीरे करके लोग भी आना स्टार्ट हो गए थे भाई, अब तो भैया भी आ ही गए थे। और हम सारे बैठ के मजाक मस्ती कर ही रहे होते हैं भाई, तभी भैया बुलाते कि और सारे मिलकर एक साथ फोटो खींचेंगे। उसके बाद हम लोग चले जाते हैं फोटो खिंचवाने के लिए भाई, एक एक करके सारे अपनी फोटो खिंचवाते हैं। और भाई देखते ही देखते हमारे ट्यूशन में बच्चों की भीड़ इकट्ठा हो गई थी। और भाई उसके बाद हम लोग केक वगैरह काट लेते हैं और एक दूसरे को खिला पिला के इस रस्म को खत्म करते हैं। और भाई उसके बाद हमारा जो मेन मकसद है यहाँ पे आने का केक और समोसा खाने का, उसे खा पी कर यहाँ से अपने घर की ओर रवाना हो जाते हैं।